गुड मॉर्निंग एवरीवन। ऐसे देखते देखते हमारा आज गुड़गांव ट्रिप केम टू एन एंड। आज हम वापस जा रहे हैं। दिस इज़ योर फेवरेट IGA एयरपोर्ट, इंडिया वाले इंटरनेशनल एयरपोर्ट। एंड ये हम आसमानों में और ये मूवी एंजॉय करते हुए पता नहीं कौन सी मूवी देख रहा था। एंड बैक टू बेस, दिस इज पुणे एयरपोर्ट। सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग।